A very good evening, students. This talk is on how to prepare well for the CAT quant section. Now, I'm Rahul Anand. For those who are facing issues in the quants section, I have collated your queries. There were dozens of queries which students have posted. So let me start with answering them according to categories. So there were many queries which were related to topics which you should focus on, and how to improve your percentile according to the topics, right? And then there were another set of queries on time management, speed building, and on the overall preparation strategy. So part by part, I will discuss all of these things. So the first round of queries were of those students who felt that they do not have a foundation in quants, and they are not sure which chapters to focus on. And there was also a question on what should be the chronology of topics, hai na, kis order mein padhna chahiye. So let me tell you the first thing, that in CAT quants, the level is usually moderate. It is not very difficult. It's usually not very easy, right? So in order to clear the section cutoff for the quantitative ability section, to get let's start with to get new IM calls. So typically the percentile that you are looking at is 85 to 90 percentile in the section, which means somewhere close to the range will matter, but I'm giving you a tentative idea. So suppose you want a call from your you want that you should be able to get new IM calls, then you are looking at in this section a score somewhere like around 15 to 17 questions out of 34, right? Now, please understand, I'm assuming here 100% accuracy, and quants mein hona bhi chahiye. I will come to the exam part in a while. But 15 to 17 questions out of 34 attempted and got correct will take you somewhere close to 85-90 percentile. And that would ensure that you will get calls from at least 10, 12, or maybe 13, 14 IMs. Okay. Now, in order to get all IM calls, target something for the section wherein you can get all IM calls, you are looking at somewhere close to 20 to 21 correct, or maybe let's say 19 to 21. All right. So, agar main lower side pakad ke chalun, let's say exam thoda sa tricky hai, year on year depend karta hai. To 15-16 questions आपको 10-12 IM calls के लिए section cut off clear करा देंगे, अगर आपका गलती नहीं हो रहा है. And anything close to 20 questions will get you a score wherein आपका ये section cut off for all sections clear हो जाएगा, for all colleges clear हो जाएगा. Now उसके बाद जिसका scoring section है उसको select करना है और fast बनाना है, जितना maximize कर सको वो तो है. But पहली बात ये cut offs की थी. तो बहुत सारे बच्चों का ये होता है कि भाई पहली चीज तो मैं इंश्योर करना चाहता हूँ, आई एम अज्यूमिंग कि ये टॉक मोस्टली फोकस्ड है, अगर मैथ सेक्शन में थोड़ा भी दिक्कत हो रहा है इन टर्म्स ऑफ स्पीड या टॉपिक, तो पहले समझो लेट्स से 34 में से मास्टर कर लेते हैं, ऐसा सोच के चलते हैं कि 20 क्वेश्चन 22 क्वेश्चन एकदम अपना मास्टरी करेंगे, एंड बाकी टॉपिक्स को फिर फंडामेंटल लेवल पे बनाएंगे कि उनसे ईजी आया तो वी विल सॉल्व इट, एल्स वी विल लीव इट. सो वॉट आर दोज टॉपिक्स? द To get a 90 percentile, like somebody had a question that I have fear of algebra and modern maths, right? Somebody had a fear of permutation. Somebody had a fear of mensuration. So what topic should you focus on? You should focus on arithmetic, on geometry. And if you complete these two topics with total confidence, arithmetic and geometry, you will be surely in a situation to solve 15 questions directly in CAT. Okay. So topics like time and work, time speed distance, then average allegation mixtures, then ratio proportion percentage profit loss, and also topics like circles, polygons, triangles, these are very important. Expect 15 questions from these. Now the top up part, if you cover
The next part should be either you cover mensuration or and maybe also some topics. Like, it's not necessary ki algebra ko bhi pura kare. You can actually focus more on quadratic equation. Us pe jyada aata hai questions. Theek hai? And maybe a bit less, thoda kam bhi chalega on sequence series and inequality maxima minima. But agar aapko lag raha hai ki mere ko bahut jyada nahi karna hai is section mein, to it is always good ki pehle aap 15-20 क्वेश्चन को सॉलिड कर लें, उसके बाद आप बाकी में और करते रहें। एक एक बार क्लास करना, अटेंड करना, प्रैक्टिस करना उतना ठीक है, बट सॉलिडिफाई करना, दैट इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि एकदम कंसोलिडेट कर लिया कि ये टॉपिक मेरा स्ट्रॉन्ग कोर है ना। तो नाउ क्वेश्चन, अगेन मैं वही बता रहा हूँ शुभम, अगर आप मेंसुरेशन छोड़ते हो या परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन छोड़ते हो, एक टॉपिक है जो बहुत खराब लग रहा है, कोई बात नहीं है, छोड़ दो और मत बनाओ। बस एक बार क्लास शीट जितना बेसिक क्लास में किए हो ना, उतना ही करके छोड़ दो, अपने से प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। एग्जैक्टली वैसा क्वेश्चन आया तो बनाएंगे, नहीं तो छोड़ देंगे, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं है। इफ टू एवरीबडी, इफ देर आर 1-2 टॉपिक्स यू वांट टू लीव, यू कैन डू दैट। ठीक है, नाउ कमिंग टू द ऑर्डर, व्हाट शुड बी द आइडियल ऑर्डर, राइट? यू शुड ट्राई टू द पैक ऑर्डर ऑफ मॉड्यूल्स अकॉर्डिंग टू मी वुड बी अरिथमेटिक, ज्योमेट्री, दीज आर द फर्स्ट टू, इन पे सबसे ज्यादा वर्क करना चाहिए। उसके बाद मॉडर्न मैथ्स, नहीं सॉरी, उसके बाद थर्ड नंबर पे अलजेब्रा एंड फोर्थ नंबर पे मॉडर्न मैथ्स। ठीक है, मॉडर्न मैथ्स में भी आप क्वेश्चंस ऑन टॉपिक्स लाइक लॉगरिथम, फंक्शंस, ये सारे भी इंपॉर्टेंट होते हैं, लिमिटेड टाइप के क्वेश्चंस ही कई बार आते हैं, है ना। ज्योमेट्री जरूर करना चाहिए। ठीक है, नाउ देयर वर मेनी स्टूडेंट्स हु हैड अ क्वेश्चन कि हाउ टू प्रिपेयर फ्रॉम बेसिक्स, है ना। ऑल्सो अ क्वेश्चन कि किन टॉपिक्स पर हम लोग फाउंडेशन अभी भी स्ट्रांग कर सकते हैं। नाउ टू आंसर दैट, मैंने एक एनसीईआरटी की बुक्स की लिंक शेयर की है, ट्रस्ट मी गाइज, एकदम तुम्हारे हाथ में है। अगर तुमको लग रहा है ना कि ज्योमेट्री और एलजेब्रा और अरिथमेटिक का मेरे को बहुत अच्छा तैयारी करना है, एक मेरा बात मानो, अभी से लेकर अगले 30 डेज तक, केवल जून के महीने में, ठीक है, एनसीईआरटी की बुक्स पूरा सोल्यूशन के साथ, पूरा किताब है वो जो मैंने लिंक अभी शेयर किया है, आप बाकी जो पढ़ाई कर रहे हो बिल्कुल करते रहो, 1 घंटे डेली वो एनसीईआरटी की किताब में जाकर ना, वहां से एलजेब्रा, ज्योमेट्री और टाइम एंड वर्क, टाइम स्पीड डिस्टेंस, परसेंटेज, है ना, उन बुक्स से जाकर एक बार एग्जांपल्स बना डालो। ट्रस्ट मी, कोई उसमें कोई बड़ी बात ही नहीं है। मैंने किया था, मैं कैट का स्टूडेंट जब था, जबकि मेरा मैथ्स बहुत स्ट्रांग था, फिर भी मैंने किया था। क्यों किया था? क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस चाहिए था कि एकदम सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। कैट में तो ठीक है, हम लोग हाई फाई और स्टाइलिश क्वेश्चन बनाते हैं। एक बार एनसीईआरटी की किताबों से, मैं टॉपिक बोल रहा हूँ, नोट कर लो जिसको नोट करना है, टाइम एंड वर्क, टाइम स्पीड डिस्टेंस, परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ट्राइंगल्स, सर्कल्स, क्वाड्रिलैटरल्स यानी पैरलोग्राम, रेक्टेंगल्स, स्क्वायर्स एक्सेट्रा, उसके अलावा जैसे सिमिलैरिटी, कॉन्ग्रुएंसी, ये टॉपिक्स, देन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, ये जितने मैंने टॉपिक बोले ना, 10-8 टॉपिक, इनको एक बार एनसीईआरटी से इसी महीने 1-1 घंटे, 1.5 घंटे रोज करके, डिपेंडिंग ऑन तुमको कितना लग रहा है, बना डालो। उसके अलावा कैट का मैंने बता दिया मॉड्यूल्स, अपने इंस्टीट्यूट की किताबों से, टॉपिक टेस्ट से, अरिथमेटिक ज्योमेट्री पर ज्यादा फोकस करो। ठीक है, आकाश का क्वेश्चन है नंबर सिस्टम, आकाश नंबर सिस्टम जितनी क्लास हो रही है ना उतना ही करो, अब जो बुक में है, बहुत ज्यादा आता ही नहीं है यार, बहुत लिमिटेड क्वेश्चन आता है, मतलब कभी एक कभी दो। ठीक है, तो जो क्लास में पढ़ रहे हो उतना ही बनाओ, फंडामेंटली वहां पर बना तो ठीक, नहीं तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। एकदम कॉन्सेप्ट पर आता है, जैसे बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ फैक्टर्स, इंटीजर्स, इस तरह के कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन बनता है। थ्योरेटिकल या फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन नंबर सिस्टम में अब नहीं आते हैं। ठीक है, सो दैट वाज द फर्स्ट पार्ट ऑफ द टॉक, जहां पे मैं चाह रहा था कि थोड़ा तुम लोगों को बताऊं कि कॉन्फिडेंस बिल्डर बहुत आसान है। अब ना बहुत लोगों के माइंड में ये भी क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर एनसीईआरटी की किताबें 1-1.5 घंटा रोज पढ़ के हाउ डू आई इंश्योर कि 1 महीने में मेरा कवर हो जाए। तो भाई कैसे होता है, मैं बता रहा हूँ, पूरा सागर मंथन नहीं कर देना है कि सब कुछ नहीं, पूरा पूरे सागर में खोज के कुछ निकालना नहीं है। ठीक है, वॉट यू नीड टू डू इज वेरी सिंपली, मैंने 10 टॉपिक बोले ना, 10 टॉपिक पे 1-1 घंटा, 3 मतलब बस तुमको 1-1 घंटा 3 दिन, तो अगर हम 30 दिन की बात कर रहे हैं, जून के महीने की बात कर रहे हैं, तो एक टॉपिक पे 3 दिन 1-1 घंटा है, उतनी देर में ना जितना एग्जाम्पल पढ़ा, बुक से पढ़ा, बस हो गया। कॉन्फिडेंस लाओ यार, कॉपी में साथ साथ स्क्रिबल करते जाओ, एक बार ये होमवर्क कर डालो, है ना। जुलाई से काफी समय है, टेस्ट देना है, प्रैक्टिस करना है, वो ठीक है, एक बार ये होमवर्क कर डालो, तुमको ये डर जो है मन में या किसी भी तरीके से इंप्रूवमेंट चाहिए, ये हो जाता है। मैंने देखा है समर से एक्चुअली इसका बेस्ट टाइम भी होता है। मैंने बहुत सारे बच्चों को जिनका मैथ्स बहुत वीक भी था, है ना, उनको ये एनसीईआरटी फाउंडेशन एग्जांपल्स 2-2, 3-3 दिन 1-1 टॉपिक पर थोड़ा थोड़ा बना के 1 महीने लेकिन कंटिन्यूएशन में बनाकर उनको इंप्रूव करते हुए देखा है। ठीक है, तो ये सजेशन जरूर लो। तो
जो जिन बच्चों को ऐसे भी क्वेश्चन है ना कि मेरे स्कूल में मार्क्स कम है ना, और मैथ्स मेरे से नहीं बनता है, अगेन मैं ये सजेस्ट करूंगा कि वो जो मैं अभी बता रहा हूँ एनसीईआरटी वाली बात, उसको जरूर करो। जिसको स्कूल में एकदम ही मैथ्स में दिक्कत था, तुम दो दो घंटे एनसीईआरटी करो, ठीक है। हाँ शिवम, मैं वो टॉपिक्स लिख दूंगा, ठीक है। मैं अभी आफ्टर द कॉल मैं ये टॉपिक्स लिखता हूँ ग्रुप में। यस सौम्या, कमर्शियल मैथ्स इंपॉर्टेंट है। कमर्शियल मैथ्स में अगर हम लोग देखें तो प्रॉफिट एंड लॉस परसेंटेज, ये दो ना, ये सब ये बहुत इंपॉर्टेंट है सौम्या, है ना। तो परसेंटेज और प्रॉफिट लॉस का एक बार एनसीईआरटी से रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक। और हाँ टाइप एक एक तो जो आकाश कह रहा है ना टाइप पकड़ के बनाने वाली बात, तो एक्चुअली एक बार ना एनसीईआरटी वो बना डालने से वही कॉन्फिडेंस आ जाता है कि भाई बहुत मेजर टाइप का कॉन्सेप्ट हमको क्लियर है। मैं तुम्हें बता रहा हूँ, मैंने अपनी कैट प्रिपरेशन में दो बार किया ये, एक बार एनसीईआरटी और एक बार कोई दूसरी आईसीएसई की मैथ्स की किताब थी, मैंने दो बार इसको बनाया था। ठीक, इसलिए नहीं क्योंकि मेरा मैथ्स में प्रॉब्लम था, इसीलिए ना क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस चाहिए था। कॉन्फिडेंस लाना पड़ता है हर कुछ देर में ना, एक बार कुछ फंडामेंटल्स एक बार पूरा राउंड कवर कर लिया तो कॉन्फिडेंस आ जाता है, ठीक। तो करो ये जून में। अब नेक्स्ट राउंड पे आ रहा हूं मैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो बहुत लोगों ने कहा कि मॉक्स में स्पीड नहीं आ पा रही है ना, और मैथ्स में बहुत टाइम करने के बावजूद एलिमिनेशन नहीं हो पा रहा है ना, और कुछ लोग क्वेश्चंस पूरा रीड नहीं कर पा रहे हैं, टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ना। तो हाँ आकाश, कंसाइज मैथमेटिक्स, राइट। अब काफी साल हो गए मुझे तो याद नहीं था, करेक्ट। तो आप उससे भी बना सकते हो, है ना। ओके, तो अब चलो मैं अगला पार्ट ऑफ दिस टॉक पे, एवरीबडी केयरफुली ट्राई टू अंडरस्टैंड द मेथड दैट आई एम टेलिंग यू अबाउट कैट क्वांट्स फॉर द सेक्शन। ऑलराइट, नाउ देयर आर टू थ्री थिंग्स दैट यू कैन डू, है ना। पहले तो फाउंडेशन करते ही चलो। सेकेंडली फॉर द मॉक्स, है ना, कैट क्यूएस सेक्शन में इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सेलेक्ट अ क्वेश्चन बिफोर यू स्टार्ट सॉल्विंग इट। आई मीन द मोमेंट यू लुक एट अ क्वेश्चन, यू रीड अ क्वेश्चन, 30 सेकेंड्स में ना ये डिसाइड होना चाहिए कि बनेगा कि नहीं बनेगा। अगर तुम्हारे माइंड में रिप्लाई आता है तो ये हर क्वेश्चन में होना चाहिए। अगर माइंड में रिप्लाई आता है कि बन सकता है, बुक मार्क कर दो। अगर रिप्लाई आता है बन जाएगा, बना दो। अगर रिप्लाई आता है कि पता नहीं, छोड़ दो, आज उसको बनाएंगे ही नहीं, ठीक है, ऐसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट कर करके ना केवल इजी इजी चुन के 34th क्वेश्चन तक जाना होता है। यही स्ट्रैटेजी वर्क करती है, बता रहा हूँ, इसी स्ट्रैटेजी को यूज करो। ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है कि किसी क्वेश्चन में सर जाते, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कुछ लोगों का, अगर ऐसे नहीं सोचते हैं ना तो टाइम ज्यादा लगा देते हैं। अब इसमें बहुत लोग ये बोलते हैं सर हमको लगता है कि बन जाएगा लेकिन 2-3 मिनट के बाद जाके पता चलता है कि नहीं बन रहा, या 5 मिनट लग जाता है। करना ही नहीं है बॉस, यही तो प्रैक्टिस करना है। जब तुम एनालिसिस, तो ये कहां से सीखोगे, ठीक है। थॉट प्रोसेस इज सेलेक्ट अ क्वेश्चन, आइदर इफ यू आर श्योर दैट यू कैन मेक इट ओनली देन यू सॉल्व इट। यू नीड टू बी दैट सेलेक्टिव, ठीक है, एंड गो टू द 34th टिल द 34th क्वेश्चन, बुक मार्किंग दोज विच यू थिंक दैट यू माइट सॉल्व। Any question which you feel that you might not be able to solve in that duration, immediately leave it. ठीक है? Now coming to mock analysis में इसको कैसे improve करते हैं in the quant section? In the quant section, when you are doing the mock analysis, ठीक है? Look at the questions which you got wrong. In those questions, right, which you got wrong, सबसे पहले उनको resolve करो और solution देखो, क्योंकि गलत होना तो सबसे बड़ा दुश्मन है ना, वो तुम्हारा marks खा गया और time भी खा गया, है ना? First, spend time on the ones which you got wrong. Then spend time on the ones which you could not attempt. The ones which you could not attempt, उनको खुद से बैठो और उनको analyze करो, solution देखो, नहीं पहले तो फिर resolve करो, क्योंकि हो सकता है time limit में नहीं बना हो, बाद में बन जाए। Resolve those questions, ठीक है। If you're not able to solve, then look at the solution. When you look at the solution, then you should understand was it easy or was it difficult. If it was easy and you left it, वहीं पर एक analysis, हमेशा एक mock analysis एक साथ copy में होना चाहिए, mock का number लिखकर उसके साइड में लिखो कि यार ये बनना चाहिए था, है ना। ये इजी डिफिकल्ट जो होता है ना तुम्हारे लिए होता है, तुम्हारा टॉपिक अगर स्ट्रांग है तो तुमसे बनना चाहिए था, तुम्हारे लिए वो इजी था, है ना, या पर्टिकुलर क्वेश्चन इजी था हो सकता है किसी टॉपिक से, राइट। तुम वहां पे लिखो कि दिस शुड हैव बीन सॉल्व्ड, बकायदा लिखो, ताकि अगली बार तुम जब उस मॉक को फिर से एक बार रीरीड कर रहे हो ना सोल्यूशन को, तो तुमको दिखे कि यार अच्छा ये टाइप का क्वेश्चन था, हम भूल गए थे, क्या गड़बड़ हुई थी, प्रोसेस नहीं पकड़ पाए थे या हड़बड़ी में छोड़ दिए थे। यू हैव टू बिल्ड अ जजमेंट On your ability to analyze a mock, कि कब तुमने सही जजमेंट लिया था एग्जाम में छोड़ने का और कब नहीं। ये जब बहुत सीरियसली करते हो ना तो इंप्रूवमेंट होता है, ठीक है। सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ अगेन आई विल टेल यू समथिंग विच आई डू। नाउ कैट क्वांट्स में अब मुझे 99.4 से 99.9 के बीच में परसेंटाइल लास्ट 5-6 साल से आ ही रहे, लेकिन मैं तुम्हें ये बताता हूँ मेरा एक्सपर्टीज का एरिया जो अरिथमेटिक है, नंबर सिस्टम है,
और अलजेब्रा है। मैं सारे टॉपिक्स मेरे मुझे ध्यान नहीं है, मैं 10-12 साल पहले जब मैं कैट दे रहा था तब बनाए थे, तो अभी मुझे याद भी नहीं है, बट मैं वही टॉपिक्स चुन के बनाता हूँ एग्जाम में, है ना। तो बाकी टॉपिक्स जो आप जानते हैं, गजेंद्र सर, कमलेश सर, ये लोग पढ़ाते हैं, है ना। तो वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि एग्जाम में अटेम्प्ट करते समय आप क्वेश्चन देखते ही छोड़ दो, अगर आपको डाउट लग रहा है तो। मैं यही करता हूँ, इसीलिए मुझे मार्क्स आ जाते हैं, क्योंकि मैं क्वेश्चन देखता हूँ, मुझे लगता है पता नहीं क्या, तुरंत छोड़ देता हूँ। ये मेरी बात याद रखो, हर बार जब भी तुम टेस्ट ले रहे हो ना, क्वेश्चन छोड़ना बहुत जल्दी होना चाहिए। इट डजेंट मैटर, हो सकता है ना, इट हैपन्स दैट बाय द टाइम यू एंड 34 questions, हो सकता है 45-50 minutes हो गया हो और तुमने केवल 8-10 ही question बनाए हो, चलेगा। बट एटलीस्ट ये तो इंश्योर हो रहा है कि तुमने वो क्वेश्चन बनाए हैं जो तुम श्योर थे, एक्यूरेसी बेटर होगा, है ना। अगर पेपर टफ है तो, और तुम्हारा प्रिपरेशन के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, है ना। ऑल डिपेंड्स राइट नाउ, दृष्टि का क्वेश्चन है कि 5 मिनट टू मार्क द क्वेश्चन टिल 34 एंड देन सॉल्व इट, नहीं दृष्टि ऐसा नहीं करना चाहिए, वो 5 मिनट में हो नहीं पाता, बहुत टाइम चला जाएगा, है ना। ट्राई करके देखो ना, एक बार खुद से ट्राई करके देखो, है ना। टेस्ट ट्राई करने का टाइम है, कोई बात नहीं, तुम खुद से ट्राई करके देखो, मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा टाइम चला जाएगा। मेरे हिसाब से हर क्वेश्चन को मेरिट पे लेना चाहिए, पढ़ा, मुकमार किया या छोड़ा या बना दिया, है ना। ये 3 लेवल जजमेंट एवरी क्वेश्चन पे बहुत जल्दी लेना चाहिए। दिस इज वॉट यू नीड टू डेवलप अ हैबिट, दैट इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। यही करने से टाइम मैनेजमेंट पेपर में अच्छा होता है, ठीक है। एनालिसिस के टाइम पे भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट आप मेक श्योर करें कि आप सोल्यूशन को जब आप पढ़ रहे हैं तो जरूर ये चीज सोचें कि ये इजी था कि डिफिकल्ट, और आपको ये बनाना चाहिए था या छोड़ना चाहिए था। आकाश का क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट या शॉर्ट ट्रिक्स, शॉर्ट ट्रिक्स भी इंपॉर्टेंट होता है आकाश, इसीलिए मॉक का सोल्यूशन भी देखना चाहिए, बहुत वैलिड पॉइंट है। कई बार ना ऐसा भी होगा ना कि आपने क्वेश्चन सॉल्व तो कर लिया था एग्जाम में, लेकिन टाइम लग गया था, उन क्वेश्चन का भी सोल्यूशन एक बार पढ़ लेना चाहिए, क्या पता कुछ शॉर्टर मेथड हो। मेथड इंपॉर्टेंट होता है, है ना। इन एनी क्वेश्चन इफ यू फील दैट यू हैव लर्न अ शॉर्टर वे टू सॉल्व इट, दैट इज वेरी गुड, एग्जाम में वैसा आएगा तो तुम जल्दी बनाओगे। तो बिल्कुल मेथड इंपॉर्टेंट है, है ना। अगर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन का मेथड शॉर्ट लग रहा है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, एक बार खुद से उससे प्रैक्टिस भी करना चाहिए, रिवाइज करना चाहिए। वट यू नो गाइज, वन थिंग आई टेल यू, 1 आवर क्वांट्स पेपर, फॉलो दिस ऑल्सो, ठीक है। 1 आवर क्वांट्स पेपर इन द एनालिसिस शुड, सोल्यूशन एनालिसिस पार्ट शुड टेक 3 to 4 hours। यू नो वाई, बिकॉज यू शुड नॉट रीड द सोल्यूशन तुरंत। पहले 1 घंटा तुमने अटेम्प्ट कर लिया, लेट से 15-18 question है जो अटेम्प्ट ही नहीं हुए, उनको पूरा 1-1.5 घंटा दो पहले फिर से बनाने में, उसके बाद जाके तुम उसका सोल्यूशन देखोगे और लेवल LOD एनालिसिस करोगे एंड करोगे। मतलब टिपिकली कितने लोग 1 घंटे का क्वांट सेक्शन एनालाइज करने में 3 घंटे लगाते हैं, या मोर ऑर लेस सिमिलर, खुद से सोचो, है ना। मैं कह रहा हूँ बिल्कुल लगाना चाहिए। एवरीबडी हियर वॉट वी आर टारगेटिंग इज कि हम लोग बेस्ट रिजल्ट निकाले और आई एम कॉल लाएं। टेक माई वर्ड्स, द बेटर द स्टूडेंट द बेटर द परफॉर्मर स्पेंड्स मोर टाइम ऑन द एनालिसिस, है ना। मैं अगर आज एक टेस्ट देता हूँ ना, है ना, विथ सो मच ऑफ ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस ऑल्सो, मैं अगर आज एक टेस्ट देता हूँ, लेट से मैंने 70 करेक्ट किए, 30 नहीं बने या उसमें से कुछ गलत हुआ, मैं उन 30 question पे ना, 70 बनाने में मुझे 3 घंटे लगे, मैं 30 question में 3 घंटे लगा देता हूँ, जस्ट बिकॉज मैं सोल्यूशन पे नहीं जाता हूँ तुरंत। मैं पहले कोशिश करता हूँ नहीं कैसे बना, टाइम में नहीं बना तो क्या हुआ, बिना टाइम के तो बनेगा। सब लोग बात समझ रहे हो, ये पूरे पेपर के लिए बहुत ज्यादा वैलिड है। गुड आकाश, सब लोग को ये चीज एकदम माइंड में रखना है, रॉकेट साइंस नहीं है, धीरे धीरे करके ना एक्यूरेसी और स्पीड और सिलेक्शन सब बढ़ता है, लेकिन फोकस ऑन एनालिसिस वेरी इंपॉर्टेंट। आज ये बात समझ जाओगे ना, यू विल थैंक मी आफ्टर 6 months, है ना। एग्जाम के बाद तुम बोलोगे हाँ सर ये करते रहने से मुझे बहुत फायदा हुआ। पेशेंस रखना है, मैराथन है, है ना, जादू नहीं हो जाएगा। लेकिन 3 घंटे का मॉक, है ना, 6, 8, 9 घंटे उसकी एनालिसिस और सोल्यूशन होना चाहिए, और सोल्यूशन डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स व्हाट दे डू इज कि तुरंत से सोल्यूशन पढ़ लेते हैं, है ना, उन्हें लगता है कि हाँ अब नहीं बना, अब चलो बना लेते हैं। अरे ऐसा अगर किसी को प्रॉब्लम होता है ना, तो एक काम किया करो, आज मॉक दिया, पेशेंस रखो, आज मत उसको टच करो, कल जाके ना फ्रेश माइंड से बैठो, फिर से 3 घंटे उसको बनाओ जो नहीं बना, उसके बाद अगला दिन फिर 3 घंटे बनाओ। समय दो ना, एक मॉक को बहुत ज्यादा समय दो, ठीक है। देन यू विल इंप्रूव एंड लर्न, एंड ऑब्वियसली यू विल ऑल्सो इंप्रूव एंड लर्न फ्रॉम द टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस एंड कॉन्सेप्ट्स। टेलीग्राम ग्रुप बी फैक्ट्री मॉक्स के लिए बन गया है, उसमें अगर बार बार ट्राई करने के बाद भी आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है कि सोल्यूशन क्या है, तब जाके उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का नंबर डालो वहां पर, ठीक है, और इस तरीके से अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव करो। ऑल राइट, सो दैट वुड बी माई नेक्स्ट सजेशन। नाउ थर्ड थिंग, अनदर, आई एम कमिंग टू द थर्ड पार्ट, अगेन इट इज रिलेटेड टू मॉक्स बट जनरल ऑल्सो। दिस इज, मेनी स्टूडेंट्स हैव आस्क्ड कि सॉल्विंग स्पीड कैसे बढ़ाएं मैथ्स में, है ना।
दिस इज अ डाउट विच आई कैन सी, मैं अभी देख ही रहा हूँ लिस्ट ऑफ क्वेरीज, चार क्वेश्चन. दृष्टि का क्वेश्चन है कि सम क्वेश्चन आर वेरी अनोइंग इवन इन मॉक एनालिसिस, क्या करें. अब यार देखो, अगर एक दो क्वेश्चन है जो एकदम ही लग रहा है कि तुमको नहीं समझ में आ रहा, छोड़ दो, दैट मच फ्लेक्सिबिलिटी आई विल गिव, है ना. बट अगर ऐसा लग रहा है कि बेनिफिट ऑफ डाउट है, यार बन भी सकता था मेरे से बट थोड़ा सा नहीं समझ में आ रहा है, तो उसको पूछो ग्रुप में, मतलब या उसको डाउट को क्लियर कराओ. एकदम ज्यादा अनोइंग लग रहा है, तुमको लग रहा है ये मेरे बस का ही नहीं, एकदम पार है, छोड़ दो, कोई बात नहीं, हल्का फल्का फुल्का बट बहुत ज्यादा नहीं, ठीक है. ओके, नाउ कमिंग टू हाउ टू गेन स्पीड इन द मॉक्स एंड इन सॉल्विंग इन जनरल. देखो, वी जस्ट ब्रॉडकास्टेड अ वीडियो विथ सिद्धार्थ मोदी अ फ्यू डेज बैक, ही इज अ स्टूडेंट इन IMA. तो सिद्धार्थ ने भी कहा था, और ये मैं बात बार बार कहता हूँ टू ऑल माई स्टूडेंट्स, द वे टू गेन स्पीड है ना इज बाई एक्चुअली कंप्लीटिंग एनी शीट इन अ राउंड रॉबिन फैशन. मैं एकदम क्लियर बात बता रहा हूँ, दो चीजें. जब तुमने अभी ध्यान से सुनना, सपोज करो तुमने एक मॉक दिया, डे वन और टू को तुमने उसका सोल्यूशन एनालिसिस कर लिया, ठीक, मॉक देने के बाद. अब 34 क्वेश्चंस पूरे के पूरे सॉल्व हो चुके हैं, तुमने सोल्यूशन देख लिया, है ना. दृष्टि जानते हो, कुछ कुछ क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा, रट्टा भी मार लो यार, एग्जाम में कौन पूछने वाला है कि रट के बनाए थे कि खुद से बनाए थे. टाइप ऑफ क्वेश्चन समझो, रट लो, डाउट पूछो, क्लियर करा लो, एफर्ट डालो, ठीक है. अब अगली चीज ये मैं पूछता हूं, चलो आकाश ये बताओ, ऐसा करो, कभी ट्राई किए हो कि मान लो मैथ्स का एक घंटे का टेस्ट जब मॉक हो गया, उसके बाद उसका सोल्यूशन एनालिसिस हो गया, उसके बाद कोशिश किए कि वही 34 क्वेश्चंस को 3-4 दिन के बाद 40 मिनट्स में बना ले एक बार में. ऐसा ट्राई किए कभी 40 मिनट्स में सेम क्वेश्चन को रीसॉल्व करने का, या कोई और एनीबडी एल्स जो इस तरह का कभी खेल खेला है, एनीवन? ओके, मैं क्या कह रहा हूं ना, इसको समझो, इन सब चीजों से ना बहुत फायदा होता है. कई बार हम लोग क्या सोचते हैं ना कि सेम क्वेश्चन को बनाने से क्या फायदा, बट मैं तुम्हें बता रहा हूं बहुत ज्यादा फायदा. अब आई विल टेल यू स्टूडेंट साइकोलॉजी, 90% ऑफ योर कॉम्पिटिटर्स व्हाट दे डू ना, कि एक बार टेस्ट दिया उसमें से आधा बनाए, जितना बना बना, नहीं बना कुछ में से सोल्यूशन पढ़ा, कुछ को छोड़ दिया, है ना. ये अधूरी तैयारी है. तैयारी कंप्लीट कैसे होती है वो मैं बता रहा हूं. आज सपोज तुम लोग जो भी अगला मॉक लोगे ना, उसमें देखना क्या करना. मॉक दिया तुमने, क्वांट्स का सेक्शन एनालिसिस सॉल्यूशन सब कर लिया 2 दिन में. वंस यू आर डन विद दैट, ठीक, अब तुमको सारे का आंसर पता है, सॉल्यूशन पता है, 5 दिन के बाद उसको, 5 दिन नहीं 7 दिन के बाद, ठीक है, टाइम लो, रीटेक करो उसी को, मतलब उसी क्वेश्चंस को एक बार फिर से खोलो, है ना, और एक के बाद सॉल्व करो, कोशिश करो आधे घंटे में पूरा बना दे. इस तरीके का प्रैक्टिस करो, दो चीजें फायदा होती हैं, ठीक है, दो चीजें फायदा होती हैं. पहला, एक तो वो श्योर हो जाते हो कि जितना तुमने बनाया था वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया. दूसरा, फास्ट भागने की हैबिट, है ना, ऐसा हर वीक करो ना, देखो ना बहुत फायदा होगा. गुड. और ये ना, जैसे आकाश कह रहा है किताब के बारे में, ये चीज तुम किसी भी तरीके से बना सकते हो, कोई भी बुक के साथ, कोई भी टॉपिक टेस्ट के साथ, कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर के साथ. ये लॉजिक तो हर जगह अप्लाई करता है ना. पहली बार टेस्ट देंगे, टेस्ट मोड में एनालिसिस करेंगे, सोल्यूशन करेंगे, उसके बाद रटा जाएगा आधा क्वेश्चन तो, है ना, बट इंश्योर करने के लिए कि एक एक क्वेश्चन सही हो गया है, और अपना हाथ फास्ट चलाने की हैबिट बनाने के लिए, उसी पेपर को आधे घंटे के अंदर सॉल्व, हाफ टाइम में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे एक हफ्ते के बाद. ये सबको ही फॉलो करना. तुम लोग, कुछ लोगों के माइंड में लग रहा होगा कि रिपीट वाले को सॉल्व करने से क्या फायदा, मैं बता रहा हूं फायदा है, बहुत फायदा है ना, और इससे स्पीड आती है. होता क्या है ना गाइस, जब उसी क्वेश्चन को तुम, प्रोसेस मेमोरी बिल्ड करता है, फास्ट सॉल्विंग का स्टेप, एक स्टेप से दूसरे स्टेप में जाने की कॉन्फिडेंस बढ़ती है, ठीक है. होता क्या है, जब तुम उस टाइप के क्वेश्चंस को, मॉक वाले क्वेश्चंस को तुम एक हफ्ता बाद फिर से आधे आधे टाइम में सॉल्व कर रहे हो, व्हाट विल हैपन इज, जब उस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ना, तुम वहां पे उसको और कम टाइम में सॉल्व कर लोगे. ये स्टेप अपने, तो ये जो चीज है ना कि मॉक की एनालिसिस लंबे समय तक करो, आराम से स्लो बैठ के करो, है ना. दृष्टि देखो, वर्बल में फायदा नहीं है ज्यादा, है ना, क्वांटिटेटिव मोस्ट इंपॉर्टेंट. दिस इज फॉर क्वांटिटेटिव. वर्बल DILR में सेट्स होते हैं, है ना, उनको भी रीडू करना चाहिए, उनको रीडू करना चाहिए, बट इस तरह से हाफ टाइम में सॉल्व करने वाला जो कह रहा हूँ, ये क्वांट्स के लिए सबसे ज्यादा वैलिड है, क्योंकि क्वांट्स में ना एक एक क्वेश्चन है, है ना, उसको फास्ट फास्ट करना होता है. आकाश, क्वांटिटेटिव में ना बहुत सारे क्वेश्चंस इस बार कैट में भी देखोगे ना, तो प्रीवियस ईयर से रिपीटेड है कैट में, है ना. क्वांट्स के क्वेश्चन बहुत रिपीटेटिव टाइप के होते हैं, ठीक है, तो प्रीवियस ईयर के पेपर्स को भी बार बार बनाओ. कैट का क्वांट्स जो है ना, हाँ ये बहुत अच्छा पॉइंट तुमने उठाया, मैं सब लोग को बताना चाहता हूँ,
क्यूए में ना या तो एकदम डिट्टो टाइप का क्वेश्चन या तो एकदम हल्का वेरिएशन, ऑलमोस्ट 30-40% ऑफ द क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर बेस्ड होता है क्वांटिटेटिव के लिए अगेन, ठीक है? तो आई गेस द मैसेज इज क्लियर, क्वांटिटेटिव का जो प्रीवियस ईयर पेपर से वो बार बार बना हुआ होना चाहिए। ऐसे ही बहुत सारा क्वेश्चन तुमको लगेगा एग्जाम में देखा देखा है, टेक इट फॉर ग्रांटेड, पक्का ऐसा होता है, ठीक है? तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो मैं डिस्कस करना चाह रहा था डिपेंडिंग ऑन द क्वेरीज। व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि किसी को अगर कोई डाउट हो तो इसके नीचे पोस्ट करना, मैं रिप्लाई करूंगा, है ना? मैं यहाँ पर ही टैग करके तुम्हें रिप्लाई कर दूंगा। और मैं लिस्ट शेयर करता हूँ अभी कि कौन कौन से चैप्टर्स आपको स्कूल बुक से अभी बना लेने चाहिए, ठीक? तो मैं एक शॉर्ट राइटअप आप लोग को भेजता हूँ, है ना? अच्छे से पढ़ो और एकदम फाउंडेशन से एक बार रीडू कर लो ये वीडियो अगर और क्लैरिटी लाना है। तो तीन चीजें हमने टच की हैं। सबसे पहला कि फाउंडेशन कैसे करना है, सेकंड चीज भी टच्ड वॉज की मॉक में एनालिसिस और सिलेक्शन कैसे करना है, थर्ड चीज भी डेट वॉज की स्पीड के लिए बाद में क्या करना चाहिए, ठीक? इतना फॉलो करो, जून को एकदम सक्सेसफुल बनाना है। जून बहुत क्रुशियल मंथ होता है, जून में जिसका कॉन्फिडेंस आ जाता है ना वो फिर आगे अच्छा करता है। ये हर साल का मेरा एक्सपीरियंस है क्योंकि ये समर्स का टाइम होता है, ठीक है? तो स्टार्ट डूइंग इट वेल फॉर ऑल बी फैक्ट्री स्टूडेंट्स। नेक्स्ट वीक यू मस्ट हैव गॉट दैट कमलेश सर ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भेजा था, एक स्पीड फाउंडेशन वाला क्लासेस है ना, स्पीड बिल्डिंग की क्लासेस है ना? तो उसको बहुत अच्छे से हम लोग नेक्स्ट वीक करेंगे। एकदम माइंड एकदम तुम्हारा जो होता है ना फास्टर ट्रैक पे रन करने लगेगा और एक पुश मिलेगा। तो अटेंड दोस क्लासेस। आकाश इंग्लिश मैं करता हूँ, है ना? मुझे मुझे कल पिंग करो, मैं हम लोग अलग से बात करते हैं, है ना? इसमें अभी इंग्लिश का नहीं, है ना? कल बात करते हैं, ठीक है गाइस? तो इस वीडियो को एक बार गो थ्रू करो ये क्वांट स्पेसिफिक्स के लिए। थैंक यू, गुड नाइट, ऑल द बेस्ट, बाय।